पहले 4 टायर, फिर 6 टायर और अब 10 टायर। रोहित देसवाल का 1 इन वर्ल्ड न्यूलैंड 3630 4x10 ट्रैक्टर। जी हाँ दोस्तों, इस ट्रैक्टर में पहले 4 टायर जो कि कंपनी से लगे हुए आए थे, फिर रोहित देसवाल ने इसे खतरनाक मॉडिफाइड किया, इसमें आगे 4 टायर और पीछे 2 यानी कि 6 टायर लगा दिए। उसके बाद अब ये ट्रैक्टर 1 इन वर्ल्ड होने जा रहा है दोस्तों। इसमें लगेंगे 6 टायर आगे लगेंगे और 2 टायर पीछे, जो कि पीछे वाले दोनों ही टायर 710 नंबर होने वाले हैं। इस ट्रैक्टर से ऊपर कोई भी ट्रैक्टर नहीं होगा। इसकी फाइनल लुक आपको दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले जिन जिन बंदों ने हमारे चैनल पहले सब्सक्राइब किए थे उनके नाम संजीव, प्रमोद, लक्की, आनंद। दोस्तों अगर आप भी चाहते हो आपका नाम अगली वीडियो में आए तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना और अपना एक छोटा सा प्यारा सा नाम कमेंट में जरूर से लिख देना। ये है न्यूलैंड ट्रैक्टर की फाइनल लुक।